अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है एहसन भट्टी और आज एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाज़िर हूँ। तो आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हमारे पास जो प्रोडक्ट है, ये मार्केट में अभी आपको नज़र नहीं आएगी क्योंकि ये इम्पोर्टेड है। इस टाइम मैं आपको दिखा रहा हूँ इलेक्ट्रिक के इंस्टेंट वाटर गीज़र जो टैंकलेस हमें मिलेंगे इम्पोर्टेड में, जिनको आप इंस्टॉल करके जितना चाहे गर्म पानी इस्तेमाल कर सकते हैं और ये टैंकलेस मिलेंगे। और इनके क्या फ़ीचर हैं और किस तरह हमें इसको इंस्टॉल करना है, सारा कुछ आपको मैं इस वीडियो में बताऊँगा। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं तो ये आपके सामने मैंने डिस्प्ले किए हुए हैं। इसमें हमारे पास एक गोल्डन कलर में आएगा और एक हमारे पास ब्लैक कलर में आएगा। क्वालिटी और मटेरियल की बात करते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त है क्योंकि ये इम्पोर्टेड में है, ये लोकल बिल्कुल भी नहीं है। लीडिंग टेक्नोलॉजी के नाम से हमें ये ब्रांड मिलता है और टैंकलेस हमें ये ब्रांड मिलता है। अगर इसकी बॉडी की बात करते हैं तो बॉडी इसकी बहुत ही स्लिम डिज़ाइन की गई हुई है। आप कहीं पे भी अपने वॉशरूम में, किचन में कहीं पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं और डिजिटल हमें ये मिलेगा। मैं आपको इसको चला के भी दिखाऊँगा कि किस तरह हमने इसको ऑपरेट करना है और इसके अंदर क्या-क्या हमें फ़ंक्शन मिलते हैं, तो सब चीज़ें आपको इस वीडियो में मिलेगी। सबसे पहले अगर बात करें तो ये हमें इंस्टेंट मिलता है। इंस्टेंट मतलब कि आपने इसको इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल करके आपने जैसे ही नलका खोलेंगे तो 2 से 3 सेकंड के अंदर आपके पास गर्म पानी आना स्टार्ट हो जाएगा। और जितना चाहें आप इसमें से गर्म पानी ले सकते हैं। इसमें लिमिट नहीं है कि आप 1 मिनट लें या 2 मिनट लें फिर ठंडा आएगा, इस तरह बिल्कुल नहीं होगा। आप जितना चाहें इससे गर्म पानी ले सकते हैं कंटिन्यूअसली एंडलेस आपको इसमें गर्म पानी की सप्लाई मिलेगी। और अगर इसके बॉडी की बात करें तो वाटरप्रूफ हमें इसकी बॉडी मिलती है, ठीक है? यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है आउटलेट और इनलेट पानी की यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया हुआ है। ये यहाँ से आपका गर्म पानी बाहर आएगा, यहाँ से आप इसको ठंडा पानी यहाँ से आप अंदर इसके करेंगे। और बाकी इंस्ट्रक्शन की बात करें तो यहाँ पे इसकी इंस्ट्रक्शन लिखी हुई हैं। और अगर इसकी हम वायर की बात करते हैं तो ये आप चेक कर सकते हैं कितनी हमें इसकी मोटी वायर मिलती है। और ये इस तरह की वायर हमें जो यहाँ पे लोकल गीज़र मिल रहे हैं उनके अंदर ये इंस्टॉल नहीं होती। और सबसे अच्छी चीज़ मैं आपको बताऊँ तो कि ये जो है ये IPX4 टेक्नोलॉजी के साथ हमें मिलता है गीज़र। उसके अंदर ये है कि ये जो आपको वायर नज़र आ रही हैं, ये 2 वायर तो आपकी कनेक्शन के लिए हो जाएँगी और ये जो तीसरी वायर आपकी आ रही है, ये अर्थ वाली वायर होती है, करंट वाली। इसकी वजह से आपके जो पानी में जो है वो करंट नहीं आएगा। तो ये ऑप्शन जो होती है, ये नॉर्मली जो इम्पोर्टेड वाली चीज़ें होती हैं, उनके अंदर आएगी और इसकी जो बॉडी है आपको बॉडी भी इसकी करंट प्रूफ मिलेगी। इसकी बॉडी पे करंट भी नहीं आएगा और जो आप पानी इस्तेमाल कर रहे होंगे, उस पानी के अंदर भी आपको करंट नहीं आएगा। तो ये हाई क्वालिटी परफॉर्मेंस बेस होते हैं क्योंकि ये इम्पोर्टेड बाहर के होते हैं और इनमें सेफ्टी जो फीचर होते हैं वो फर्स्ट होते हैं पहले, ताकि कोई भी अगर कस्टमर इस्तेमाल करता है तो वो बिल्कुल परेशान ना हो और ईज़ी हो के आप वो इसे इस्तेमाल करें। तो ये तो हो गया इसका डिस्प्ले जो आपको मैंने बताया। और इसके अलावा अगर इसके मैं मज़ीद फंक्शन की बात करता हूँ तो मॉडल जो इसका नंबर है WH2000, ये आप देख सकते हैं, ये इसकी बॉक्स की पैकिंग होगी। WH2000 इसका मॉडल नंबर हमें मिलेगा। ये देखें IPX4 टेक्नोलॉजी के साथ हमें ये गीज़र मिलता है और ये इसका बॉक्स है, ठीक है? इसमें गोल्डन और ब्लैक कलर आपको मिलेंगे। तो अब मैं आपको इसको इंस्टॉल करके यहाँ पे पहले कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो ये हमें इस तरह की वायर मिलेंगी, ठीक है? और ये वायर जो है ये करंट वाली वायर है, लेकिन हम इसको यहाँ पे मैं आपको सिर्फ डिस्प्ले करके इसको ऑन करके दिखाऊँगा कि किस तरह हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह आपने इसको स्विच के अंदर प्लग इन करना है। तो ये चेक करें, यहाँ पे हमारा जो डिस्प्ले है वो यहाँ पे शो हो गया। अब यहाँ से हम इसकी पावर वाला बटन है, ये आपको टच डिस्प्ले मिलेगा। यहाँ से हमने इसको ऑन किया तो ये देखें 46 टेम्परेचर पे है। इसको हम डाउन भी कर सकते हैं। अच्छा, जितना आप इस पे टेम्परेचर कम रखना चाहे कम भी रख सकते हैं। ये देखें कम से कम ये 25 सेंटीग्रेड तक और मैक्सिमम अगर हम इसको लेके जाएँ, मेरे ख्याल से तार हिल गई है। तो ये मैक्सिमम आप इसको टेम्परेचर इसका 55 सेंटीग्रेड तक लेके जा सकते हैं। इसमें सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आप जितना चाहें इसका टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब आपने इसको अगर आपने शॉवर लेना है और उसके अंदर आपको जो टेम्परेचर है वो 35 सेंटीग्रेड तक पानी का चाहिए, तो आप इसको यहाँ पे रख के आप इज़िली इस्तेमाल कर सकते हैं। आपका जो पानी है वो ना ज़्यादा गर्म होगा, ना ज़्यादा ठंडा होगा। नॉर्मली जो गीज़र होते हैं, उनके अंदर जो पानी होता है वो इसमें ऑप्शन नहीं होती।
टेम्परेचर कंट्रोल करने की, तो वो जब आप इस्तेमाल करते हैं तो आहिस्ता-आहिस्ता पानी फुल गर्म हो जाता है, जिसकी वजह से आप उससे शावर डायरेक्ट नहीं ले सकते। तो इनके अंदर ऐसा नहीं है, इसके अंदर आपको ऑप्शन मिलेगी, जितना आपने टेम्परेचर फ़िक्स करना है, वहाँ पे फ़िक्स करके उसके बाद आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ से इसको आप ऑफ़ कर सकते हैं, इस तरह ही ऑफ़ हो जाएगा। तो बहुत ही आसान है इसको इस्तेमाल करना, और 2 कलर हमें आपको इसमें मिलेंगे, और ये आप चेक कर सकते हैं, इसके यहाँ पे भी उन्होंने स्टिकर लगाया हुआ है, ये देखें। ये अर्थ वाली वायर जो है उन्होंने बताया हुआ है, न्यूट्रल वाली वायर ब्लू है, और जो ब्राउन है वो लाइव वाली केबल है इसके अंदर, ताकि आपको कोई परेशानी ना हो जब आप इंस्टॉल कर रहे हो। और इस तरह की हमें इसके अंदर से इंस्ट्रक्शन बुक मिलेगी, जिसके अंदर सारे इसके तरीकाकार लिखा होगा, किस तरह आपने इंस्टॉल करना है, किस तरह आपने इसको इस्तेमाल करना है। तो अगर आप इम्पोर्टेड गीज़र लेना चाहते हैं, और टैंकलेस गीज़र लेना चाहते हैं कि इंस्टेंट उसी टाइम पानी गर्म हो, तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके पास मिलेगी। ये हमारे पास न्यू स्टॉक अभी अवेलेबल है, और अगर आप जितना चाहें हमसे ये होलसेल में भी ले सकते हैं, और 1 पीस भी ले सकते हैं। फ़िज़िकल स्टोर की बात करें तो आबिद मार्केट लाहौर में हमारा फ़िज़िकल स्टोर है, और अगर इसकी डिलीवरी की बात करते हैं तो पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी आपको ईज़िली मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, और सबसे आसान तरीका इसका बाय करने का, अगर आपको ये पसंद आ रहा है तो आपने व्हाट्सएप का नंबर आपको शो हो रहा होगा नीचे स्क्रीन पे, आपने इसका स्क्रीनशॉट लेना है और मुझे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर देना है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ हाज़िर होंगे, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।